अभी के जो वेंटिलेटर सब है वो डेवलप्ड नेशन सब में जो यूज़ होता है वो सब एआई ऑपरेटेड है। वो ऑटोमेटिकली आपकी मोड भी चेंज करती रहती है। कितनी प्रेशर सपोर्ट देनी है ऑटोमेटिकली चेंज कर देगा। अभी टाइडल वॉल्यूम कितनी देनी है, प्रेशर कितनी रखनी है, वो आपको चेंज नहीं करना पड़ेगा। जैसे सेल्फ ड्राइविंग कार सब होता है ना, ऑटोमेटिकली ब्रेक लगाता है, ऑटोमेटिकली एक्सेलरेटर देता है, ऑटोमेटिकली टर्न कर देता है, सब सेंसर रहता है। उसी प्रकार के वो वेंटिलेटर सब में जो एआई ऑपरेटेड वाले वेंटिलेटर सब है उसमें सेंसर रहती है। पेशेंट कितनी ट्रिगर कर रही है, 1 मिनट में कितनी ट्रिगर कर रही है, और इसके जो इफोर्ट है उससे इसकी जो ऑक्सीजनेशन है कितनी सक्षम है और हम कितनी सपोर्ट दे, वो सब ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करके ऑटोमेटिकली देता रहता है। इतना सोफिस्टिकेटेड हो गया है आजकल का मैकेनिकल वेंटिलेटर सब। वो हमारे कंट्री सब में तो अवेलेबल नहीं है, वो आने में 50 साल 60 साल लग सकती है, लेकिन ज़रूर आएगी। लेकिन जब आप सोचेंगे 100 साल पहले की बात, तो 100 साल पहले वेंटिलेटर नाम की कंसेप्ट भी नहीं थी। पेशेंट सब जैसे पोलियो होता था उस सबको रेस्पिरेटरी पैरालिसिस होता था वैसे ही मर जाता था। तो उस वक़्त के जो साइंटिस्ट सब थे वो सब ने सोचा कि हमारी जो लंग है वो निगेटिव प्रेशर जनरेट करती है और इसकी कारण से हम एयर को सक इन करते हैं, राइट। निगेटिव प्रेशर होगा तो पॉजिटिव इन्वायरमेंट में तो पॉजिटिव प्रेशर है और एयर तो ऑटोमेटिकली दौड़ी चली आएगी जहाँ पर निगेटिव प्रेशर है। तो उस सब ने सोचा कि हम एक ऐसी आयरन की स्ट्रक्चर बनाए जो निगेटिव प्रेशर जनरेट करे और छाती में हम लगा देंगे तो वो निगेटिव प्रेशर जनरेट करेगी और उसके कारण से एयर दौड़ी चली आएगी पॉजिटिव प्रेशर से निगेटिव प्रेशर की तरफ। और सक्सेस भी हुआ, बहुत यूज़ हुआ आयरन लंग। उस वक्त पोलियो एपिडेमिक बहुत होता था। तो उसके बाद 20-30 साल के बाद उस सब ने सोचा कि क्या हम ट्राई कर सकते हैं पॉजिटिव प्रेशर लगा कर देखें ऐसे मरीज को, क्या ये डिलीवर करता है कि नहीं करता है एयर को। तो उस सब ने 20-30 सेंटीमीटर प्रेशर लगा कर देखा, ट्यूब रखकर, इंडोट्रैकियल ट्यूब रखकर, और उस सब ने पाया कि ये भी डिलीवर करने में सक्षम है, 300 ml जितना डिलीवर कर रही है। तो प्रेशर और बढ़ा दिया तो 400 ml जा रही है। तो सोचा कि अब पॉजिटिव प्रेशर देंगे तब भी जा सकती है एयर हमारी लंग में, निगेटिव प्रेशर की आवश्यकता नहीं है। उस वक़्त के पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन की कंसेप्ट शुरू हुई और उस वक़्त तो मोड सब वाली कंसेप्ट ही नहीं थी। अब ऐसी थी वेंटिलेटर कि पेशेंट ब्रेथ आउट कर रहा है, मशीन ब्रेथ इन कर रही है, पेशेंट लेने की कोशिश कर रहा है, मशीन दे नहीं रहा है, ऐसे ऐसा था। लेकिन अब भी कितना डेवलप हो गया।